अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम आज आपको वो होमेज की रेफ्रिजरेटर के बारे में आगाह करेंगे। ये लाइफ टाइम वारंटी वाली जो ये होमेज ने मुतारफ़ करवाई है रेफ्रिजरेटर, अभी आपको खोल के दिखाते हैं। ये अभी इसका मॉडल नंबर आप देख लें। ये मॉडल नंबर है इसका, और ये इसके ऊपर वाले खाने में जो कि लाइट भी लगाई गई है, ये साथ वाली ये बॉडी सबसे कैनवुड जैसी है, और ये देखने एलईडी लाइट भी लगाई गई है। और ये नीचे वाले खाने में देख सकते हैं आप, ये देखें वही सेम जो कैनवुड की तरह, ये एक ही कंपनी है कैनवुड और होमेज। उस पर मोर होमेज की लगाई जाती है, और जो कैनवुड वाली है उस पर कैनवुड की। ये यूपीएस वाली है कंपनी। और ये तकरीबन ना जितनी भी रेफ्रिजरेटर है कैनवुड और होमेज ही टॉप पर आ रही हैं। हाँ जी। और ये आपको बता दें कि इसका जो ग्लास बहुत ही कमाल का बनाया गया है, और बहुत ही अच्छी रेफ्रिजरेटर है। लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।